क्या आप कभी अपने दोस्तों के साथ मजे कर रहे होते हैं, गाने सुन रहे होते हैं और आप उनसे बार बार ध्वनि यानी वॉल्यूम को बढ़ाने के लिए कहते रहते हैं क्योंकि आपको कम सुनाई दे रहा है? क्या आप अक्सर कहते हैं माफ कीजिएगा सुनाई नहीं दिया, सॉरी, पार्डन मी, ऊंचा बोलिए, क्योंकि आप सुन नहीं पाए कि उन्होंने क्या कहा? तब आपको लगता है कि कहीं आप बहरे तो नहीं हैं। तो आप वास्तव में बहरे नहीं हैं, लेकिन शायद आंशिक रूप से बहरे हों या जल्द ही बहरे होने वाले हों। उम्र बढ़ने के साथ साथ कुछ लोगों की सुनने की शक्ति कम हो जाती है। वृद्ध लोगों में सबसे आम होने वाले हियरिंग लॉस को कहते हैं प्रेस्बिक्यूसिस। ऐसा तब होता है जब कॉक्लिया में पाए जाने वाले छोटे हेयर सेल्स उम्र बढ़ने के साथ बदलने लगते हैं। समय के साथ वो कमजोर और ढीले हो जाते हैं। लेकिन सवाल ये है कि क्या आप बहरे हैं? और ये जानने में हम आपकी मदद करेंगे। तो कुछ आवृत्तियां यानी फ्रीक्वेंसीज ऐसी होती हैं जो हम में से ज्यादातर लोग नहीं सुन सकते हैं और कुछ सुन सकते हैं। हम कुछ मूल आवृत्ति से शुरू करते हैं जिसे हम में से कई लोग सुन सकते हैं, जो है 8000 हर्ट्ज। इंटरनेशनल सिस्टम ऑफ यूनिट्स में हर्ट्ज आवृत्ति की व्युत्पन्न इकाई है और इसे साइकिल्स पर सेकंड के रूप में परिभाषित किया जाता है। इसका नाम हेनरिक रुडोल्फ हर्ट्ज के नाम पर रखा गया है, जिन्होंने इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स का प्रमाण दिया था। तो 8000 हर्ट्ज आपको आसानी से सुनाई दे जाएगी। और अगर आप इसे नहीं सुन सकते हैं तो आपको सुनने में जरूर दिक्कत है। चलिए आइए कुछ टेस्ट करते हैं। अब जरा इसे सुनिए। साफ साफ सुनाई दिया ना? बहुत अच्छे। उम्मीद है आपने ठीक से सुना होगा। अब इसे सुनिए। ये है 12000 हर्ट्ज। ये ठीक से सुनाई दिया? आप में से कितने लोग 50 साल के ऊपर हैं? अगर हैं तो उन्हें यह सुनने में थोड़ी सी परेशानी हुई होगी। तो आगे के टेस्ट के लिए मैं आपको सलाह दूंगा कि आप अपने हेडफोन जरूर लगा दें ताकि आपको बेहतर सुनाई दे, या फिर टेस्ट किसी शांत जगह पर सुने, भीड़ भाड़ वाले इलाके में नहीं। सही सुना आपने? सुनाई दिया? अरे जानता हूं, परेशान कर रहा हूं। चलिए टेस्ट करते हैं। तो अगर आप 40 के ऊपर हैं तो इस वाली टोन को सुनने में आपको दिक्कत होगी, लेकिन एक बार कोशिश करके देखिए। ये है 14000 हर्ट्ज। चलिए सुनते हैं। तो सुना आपने? बहुत अच्छे। अगर नहीं तो कोई बात नहीं, यानी आप 40 के हैं या होने वाले हैं। वैसे घबराने की कोई बात नहीं। ऐसी कई फ्रीक्वेंसीज हैं जिन्हें बच्चे भी नहीं सुन सकते हैं, लेकिन उससे कुत्ते या बिल्लियां परेशान हो जाती हैं। चलिए टेस्ट पर वापस चलें। अब सुनिए ये है 15000 हर्ट्ज। और कई लोग इसे सुन नहीं पाएंगे, या जिनकी उम्र 25 से कम है वो ही इसे अच्छे से सुन पाएंगे। तो आप सब तैयार हैं? चलिए। सुना आपने? बहुत अच्छे। चलिए अब इस टेस्ट को थोड़ा सा और मुश्किल करते हैं। अब तैयार हो जाइए इसे सुनने के लिए। ये है 17000 हर्ट्ज। अगर आपने इसे ठीक से सुन लिया और आपकी उम्र 18 से ज्यादा है तो आप बहुत लकी हैं। और सबसे आखिर में है 18000 हर्ट्ज। सुना? वाओ! लेकिन अगला वाला मैं जानता हूं कि कोई नहीं सुन पाएगा, क्योंकि ऐसा कहा जाता है कि इंसान 20,000 तक की फ्रीक्वेंसी को ही सुन सकता है। तो चलिए सुनते हैं कि 20,000 हर्ट्ज कैसे सुनाई देते हैं। ये है 20,000 हर्ट्ज। नहीं सुनाई दिया ना? कोई बात नहीं। क्या ऐसी तस्वीरें देखकर आपको भी उबासी आने लगी? जम्हाई या उबासी लेने की प्रक्रिया को ऑसिटेशन कहते हैं। एक अध्ययन से पता चला है कि जम्हाई आपके दिमाग का प्राकृतिक एयर कंडीशनिंग सिस्टम है, जो आपके थके दिमाग और ज्यादा काम में व्यस्त ग्रे मैटर को ठंडा करने के लिए ठंडे रक्त को आपके दिमाग तक पहुंचाती है, ताकि आप अपना काम अच्छे से कर सकें। यहाँ तक कि उबासी के बारे में सोचने से भी आपको उबासी आ सकती है। सभी उबासी लेते हैं, यहाँ तक कि जानवर भी। आमतौर पर लोगों का ये मानना है कि जब नींद आती है तभी उबासी आती है, लेकिन ऐसा नहीं है। उबासी लेने के 3 मुख्य कारण हो सकते हैं। हमें उबासी तब आती है जब हम थके होते हैं, जब हम बहुत ज्यादा बोर हो चुके होते हैं, या जब हम दूसरों को उबासी लेते हुए देखते हैं। आपको सबसे ज्यादा उबासी कब आती है, ये हमें कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं।
कुछ मजेदार फैक्ट। क्या आप जानते हैं कि बच्चे भी गर्भ में उबासी लेते हैं? उबासी लेने की प्रक्रिया क्या है? दिन भर काम करने के बाद हमारा दिमाग बुरी तरह से थक जाता है, जिसके बाद उबासी आती है, जिसके दौरान हम अपने जबड़ों को फैलाते हैं और ब्लड वेसल्स यानी कि रक्त वाहिकाओं के जरिए हृदय से दिमाग तक खून पहुंचाते हैं। इसके साथ ही हम अपने नाक और मुंह से हवा को अंदर लेते हैं। हवा दिमाग तक जाने वाले खून को ठंडा करती है, जिससे हमारा दिमाग फिर से तेजी से काम करने लगता है। क्या उबासी संक्रामक है? उबासी सभी वर्टेब्रेट्स के लिए संक्रामक होती है, जैसे कि इंसान, मछलियां, पक्षी और सांप। एक अध्ययन से पता चला है कि संक्रामक उबासी सोशल मिररिंग से जुड़ी हुई है, जहां जीव एक दूसरे के कामों की नकल करते हैं। इस श्रेणी में आने वाले अन्य जीव खुजली करते हैं, पैर पर पैर चढ़ाकर बैठते हैं और हंसते हैं। उबासी को कैसे रोक सकते हैं? पहला, गहरी सांसें लें। शरीर को ज्यादा ऑक्सीजन की जरूरत पड़ सकती है और इसलिए गहरी सांस लेने से उबासी को आने से रोका जा सकता है। दूसरा, चलते रहिए। अपनी दिनचर्या को तोड़ने से आपके दिमाग में ऊब बढ़ जाती है। थकावट, ऊब आना और तनाव की भावनाओं से लोगों को अधिक उबासी आती है। ज्यादा उबासी आने से आप ज्यादा कैफीन लेना भी शुरू कर देते हैं। तीसरा, खुद को तरोताजा रखिए। आप बाहर भी घूम सकते हैं या फिर किसी ठंडी जगह पर जाकर भी बैठ सकते हैं। अगर आपके पास ये सब करने का समय नहीं है तो ठंडा पानी पीजिए या फिर ठंडे स्नैक्स खाइए। हमारी उंगलियों पर निशान यानी फिंगरप्रिंट्स क्यों होते हैं? शेरलॉक होम्स अक्सर कहता है कि एक अचूक अपराध जैसी कोई चीज नहीं होती। ये सच है कि अपराधी हमेशा कोई ना कोई निशान छोड़ जाते हैं, और आप सभी जो जासूसी फिल्में देखना पसंद करते हैं वो इस बात से सहमत होंगे कि अपराधियों का पता लगाने के लिए उंगलियों के निशान सबसे आसान तरीका है। लेकिन क्या आपने कभी सोचा है कि हमें फिंगरप्रिंट्स होते क्यों हैं और हमारी जिंदगी में वो क्या भूमिका निभाते हैं? आज फिंगरप्रिंट्स को लेकर हम आपके सभी सवालों के जवाब देंगे। सबसे पहले ये जानते हैं कि आखिर फिंगरप्रिंट होता क्या है। एक फिंगरप्रिंट एक छाप या मार्क होता है जो इंसान की उंगली के ऊपर बना घर्षण का निशान होता है, और ये उंगलियों की नोक पर छोटे छोटे घुमावदार पैटर्न में होता है। इनमें 3 प्रकार के फ्रिक्शन रिज पैटर्न्स होते हैं: गांठदार, घुमावदार और वृत्तखंड। फिंगरप्रिंट की पहचान करना यानी डैक्टिलोस्कोपी एक तरह की प्रक्रिया होती है जिसमें मुजरिम के रिज इंप्रेशन को उंगलियों, हथेलियों और उन पैरों की उंगलियों से मिलाकर देखा जाता है जो डेटाबेस में पहले से मौजूद होते हैं। और अब सवाल ये है कि इन फिंगरप्रिंट्स का मकसद क्या होता है और ये हमें क्यों होते हैं? वैसे वैज्ञानिकों ने इसका एक ये कारण दिया है कि उंगलियों पर बने ये निशान घर्षण द्वारा इंसान की पकड़ बनाने में मदद करते हैं। उन्हें लगता है कि हमारी उंगलियों के निशान से हमारे पूर्वजों को ऊबड़-खाबड़ सतहों पर चलने में मदद मिली होगी। उंगलियों के निशान का एक और उद्देश्य ये भी है कि ये स्पर्श की भावना और चीजों की पहचान करने में भी सहायक होते हैं। इन लकीरों के नीचे मैकेनो रिसेप्टर्स होते हैं। ये एक तरह के सेंसरी रिसेप्टर्स होते हैं जो तब काम करने शुरू हो जाते हैं जब इनसे कोई चीज टकराती है या फिर आप कोई सामान उठाते हैं, और साथ ही ये दिमाग को भी जरूरी जानकारी पहुंचाते हैं। लेकिन हर किसी के फिंगरप्रिंट्स अलग क्यों होते हैं? लोगों के फिंगरप्रिंट्स पैटर्न एक जैसे हो सकते हैं, लेकिन उसके बावजूद भी वो मेल नहीं खाते। यहां तक कि फिंगरप्रिंट्स डीएनए से भी ज्यादा खास होते हैं। उदाहरण के लिए, जुड़वां बच्चों का डीएनए एक हो सकता है और कईयों का तो होता भी है, लेकिन उनके फिंगरप्रिंट्स हमेशा अलग होते हैं। वास्तव में आपकी उंगलियों के निशान तो आपकी अपनी उंगलियों के बीच भी भिन्न होते हैं। इसका मतलब है कि आपकी हर उंगली का प्रिंट अलग होता है। क्या आप अपने फिंगरप्रिंट्स को जला सकते हैं? वैसे इसका जवाब है हाँ। अगर उंगली पर गहरा कट लग जाए या जल जाए और उससे त्वचा की बाहरी चमड़ी को नुकसान पहुंचे तो आपके फिंगरप्रिंट्स हमेशा के लिए खराब हो सकते हैं। वैसे सच तो ये है कि उंगलियों के निशान या फिंगरप्रिंट्स का वास्तविक उद्देश्य कभी पता ही नहीं चल पाया, लेकिन हम इस बात से जरूर सहमत हैं कि लोगों की पहचान करने के लिए ये निश्चित रूप से महत्वपूर्ण और आवश्यक है। आखिर हम क्यों हंसते हैं? चार्ली चैपलिन ने एक बार कहा था कि हंसी के बिना एक दिन भी बेकार है, तो क्यों ना खुलकर हंसा जाए और क्यूरियस पंथी के वीडियोस को देखा जाए। हंसना ये सिर्फ एक मजेदार काम ही नहीं है।
क्या आपने कभी सोचा है कि हम क्यों हंसते हैं? कौन सी चीज हमें हंसाती है? हमारे दिमाग में ऐसा क्या होता है जिससे हम हंसने लगते हैं? क्या आप हंसी से जुड़े कुछ ऐसे ही सवालों के लिए क्यूरियस हैं? तो उनके जवाब आपको जरूर मिलेंगे, लेकिन पहले हमारे चैनल क्यूरियस पंथी को सब्सक्राइब कर लें। फिलोसोफर जॉन मॉरियल का मानना है कि पहली बार इंसान तब हंसा होगा जब उसने किसी खतरे से छुटकारा पा लिया होगा। वहीं कई शोधकर्ताओं का यह भी मानना है कि हंसी का मकसद इंसानों के रिश्तों को बढ़ाना और मजबूत बनाना होता है। आइए हंसी के बारे में थोड़ा और जानते हैं। हंसी हास्य के लिए शारीरिक प्रतिक्रिया है। हमें हंसी तब आती है जब हम कोई चुटकुला सुनते हैं, या हमें कोई गुदगुदी करता है, या अगर हम किसी मजाकिया कहानी या घटना पर नजर डालते हैं। इससे आपके ज्यादातर सकारात्मक भाव किसी दृश्य के रूप में नजर आते हैं, जैसे कि खुश रहना, हंसमुख महसूस करना, राहत और खुशी महसूस करना। हंसी के दो भाग होते हैं, इशारों की एक कड़ी और आवाज का होना। जब हम हंसते हैं तो दिमाग हम पर उन दोनों गतिविधियों को एक साथ संचालित करने के लिए दबाव डालता है, क्योंकि शरीर के कई हिस्सों में, यहाँ तक कि हाथ, पैर और ट्रंक की मांसपेशियों में भी बदलाव होते हैं। लेकिन हमारा दिमाग प्रतिक्रिया कैसे देता है? प्रतिक्रिया दिमाग में उत्पन्न होती है। दिमाग की लार्ज फ्रंटल लोब, जिससे हमें सामाजिक भावनात्मक प्रतिक्रियाओं का पता चलता है, वो तब बहुत सक्रिय हो जाती है जब हम हंसते हैं। हम हंसते हंसते रोने भी लग जाते हैं। जब हम किसी बात की बहुत ज्यादा चिंता करने लगते हैं तो हंसने से हमारा तनाव कम हो सकता है। हंसी के शारीरिक अध्ययन को एक नाम दिया गया है, जिलेटोलॉजी। इतना ही नहीं, मरीजों को ठीक करने के लिए भी हंसी काफी मददगार साबित हुई है। क्या आपने कभी सोचा है कि हम बिना किसी कारण क्यों हंसते हैं? वैसे हम इंसान बहुत अजीब होते हैं और हम कहीं भी कभी भी हंस सकते हैं। कभी कभी हंसना और रोना, वो भी ऐसी जगहों पर जहां हमें ऐसा नहीं करना चाहिए, जैसे कि लेक्चर के बीच में अचानक हंस पड़ना या फिर किसी के अंतिम संस्कार पर। हम में से किसी ना किसी ने तो ऐसा एक बार अपनी जिंदगी में जरूर किया होगा। लाफ्टर थेरेपी क्या है? ये एक प्रकार की चिकित्सा है जो दर्द और तनाव को दूर करने के लिए हास्य का उपयोग करती है, और इसे हम किसी व्यक्ति की हालत सुधारने में इस्तेमाल करते हैं। इसमें हंसी के व्यायाम, मस्खरेपन, कॉमेडी फिल्में, किताबें, खेल या चुटकुले शामिल होते हैं। तो वास्तव में आपके साथ क्या होता है जब आप एक लाफ्टर वर्कशॉप का हिस्सा होते हैं? एंडोर्फिन केमिकल रिलीज होता है, जिससे आपको अच्छा महसूस होता है, आपको आराम मिलता है, क्योंकि आपका तनाव और चिंताएं कम हो जाती हैं। क्योंकि हमारा शरीर असली और नकली हंसी के बीच अंतर नहीं कर पाता है, इसलिए आप जब भी हंसते हैं तो उसका एक सकारात्मक प्रभाव पड़ता है। आइए कुछ मजेदार करते हैं। जरा सा मुंह खोलिए और उसके बाद हंसिए। कोई बात नहीं अगर जबरदस्ती भी लग रही है तो। मुस्कुराते वक्त अपनी भावनाओं पर एक बार जरूर नजर डालें। क्या आपको अब अच्छा महसूस हो रहा है? चलिए आपको एक चुटकुला सुनाते हैं। नॉक नॉक। कौन है? एनी। एनी कौन? एनीथिंग, जिसके बारे में सोचकर आपको अभी के अभी हंसी आ जाएगी। बढ़िया, क्यों हंसी आई ना? आपको देखकर बाकी सब भी हंसने लगते हैं।